पुणे से स्विफ्ट हमारे पास ऑडियो अपग्रेड के लिए आई थी। डॉल्बी इफेक्ट कैसे बनता है वो मैं आज आपको बताऊंगा। साउंड सिस्टम तो हम इंस्टॉल होता है वो प्रॉपरली बताते ही है, लेकिन कैसे बनाना है, कैसे इंस्टॉल होने के बाद डॉल्बी इफेक्ट लेकर आते वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे फर्स्ट डायमंड प्लेयर हमने इसमें इंस्टॉल किया था विद कैमरे के साथ में। प्लेयर कोई भी इंस्टॉल करो, जैसे कि मैं बताता हूँ डिजिटल डीएसपी अगर आप इंस्टॉल करते हो, सबसे फर्स्ट डिले और डॉल्बी इफेक्ट का वो आपको सेटिंग इसमें मिल जाता है। पर्टिकुलर चैनल आप सेट कर सकते हो। मिड में अगर 1 और 2 चैनल दे रहे हो तो हाइस के लिए आप 3-4 चैनल दे सकते हो। हर एक चैनल मिड बेस हाइस आप सेटिंग कर सकते हो। सबसे फर्स्ट हुआ हमारा डीएसपी। उसके बाद हमने अप साइड में जो मैं बोलता हूँ डॉल्बी इफेक्ट, ऊपर से भी स्पीकर का आवाज आता है, उसके लिए हमने हमारा ट्विटर इंस्टॉल किया था, जो न्यू लॉन्चिंग एमजेवी का ट्विटर विद क्रॉसओवर के साथ हैंडमेड, जैसे कि आप देख सकते हो प्रॉपरली हैंडमेड क्रॉसओवर बनाकर वो इंस्टॉल करते हैं जो अप साइड से होता है। उसके बाद आता है हमारा 3-वे स्पीकर जो एनडीएल 2 इंचेस ट्विटर प्रॉपरली हैंडमेड क्रॉसओवर के साथ 180 mm मैग्नेट के साथ 2 इंचेस कॉइल के साथ। ये हो गया चारों डोर में स्पीकर वाटर रेजिस्टेंट रिंग के साथ, प्लास्टिक रिंग जो आपको सालों साल खराब होने का प्रॉब्लम नहीं देगा। सबवूफर सिंगल जीरो ग्रेविटी का सबवूफर इंस्टॉल हुआ था 2000 वैट का। डुअल एम्पलीफायर का कॉन्सेप्ट था, 4 चैनल एंड मोनो एम्पलीफायर जो सिंगल सबवूफर के लिए। अगर कस्टमर चॉइस है तो फ्यूचर में उनको डबल ऊफर करना है या 3 ऊफर करना है तो वो भी सिंगल मोनो में आपका हो जाएगा 12 इंचेस में। हो गया हमारा इंडोर साउंड इफेक्ट, लेकिन इसको प्रॉपर ये बनाता है सेफ्टी, जो हमारा फ्यूज मीटर के साथ आप वोल्टेज चेक कर सकते हो प्रॉपरली कि मीटर के साथ आपको फ्यूज सेफ्टी और वोल्टेज 100% प्रोवाइड करने के लिए एमजेवी का प्रॉपरली ओएफसी मटेरियल क्रिप वायरिंग के साथ, ओएफसी मटेरियल प्रॉपरली प्योर कॉपर का वायरिंग के साथ, ये होता है हमारा 100% वोल्टेज का प्रॉब्लम सॉल्व। उसके बाद आप साउंड कितना भी डुअल या 3 एम्पलीफायर भी करते हो तो आपको वोल्टेज का प्रॉब्लम नहीं देगा बिल्कुल भी।